क्या आपने कभी गोल्ड की चॉकलेट खाई है? मैंने भी पहली बार देखी है। रिसेंटली वन ऑफ माई फ्रेंड वेंट टू मलेशिया एंड ही बॉट दिस चॉकलेट फॉर मी। पे लिखा हुआ है प्रीमियम गोल्ड चॉकलेट शूशू मिल्क चोको समथिंग। मैरीलैंड ब्रांड से है। लेट्स अनबॉक्स दिस एंड सी कि इसका टेस्ट कैसा रहता है। दिखने में तो काफी अच्छी और प्रीमियम सी पैकेजिंग लग रही है, पर पता नहीं टेस्ट करके ही पता चलेगा कि ये है कैसी। मुझे तो डर लग रहा है कि कहीं ये ऊंची दुकान और फीके पकवान जैसा काम ना हो जाए। बट लेट्स सी एंड सी मेरे हस्बैंड ने क्या बोला। रियल गोल्ड तो ले नहीं सकते, इसी गोल्ड से काम चलाना पड़ेगा।